ये कफ प्रवृत्ति बॉडी में बढ़ाता है, क्योंकि इसकी तासीर मैंने बताया आपको ठंडी होती है। तो इसको थोड़ा सा सावधानी पूर्वक कौन लोग लेंगे? पहले जिनकी सीडेंट्री लाइफस्टाइल है, जो लोग ज़्यादा हिलते डुलते नहीं हैं, बस एक ही जगह पे बैठे रहते हैं, वो शतावर नहीं लेंगे, क्योंकि भाई पचाने के लिए भी तो कुछ मेहनत करनी है। और जिनको मैंने बताया कि कफ डोमिनेंट है जिनकी बॉडी, तो वो शतावर की जड़ें नहीं लेंगे, वो शतावर के पत्ते ले सकते हैं, उनकी सब्ज़ी बना सकते हैं। दोस्तों,